हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज इस वीडियो में मैंने अमेज़ोन से ना रिसेंटली ओरिजिनल केसर ऑर्डर किया था। ये ड्राई फ्रूट हब एक ब्रांड है जहाँ से मैंने ऑर्डर किया था। मैंने इसके बहुत सारे रिव्यूज़ देखे थे तो मैंने यहाँ से ऑर्डर किया। इसकी एमआरपी कुछ 1000 रुपीज़ थी, यानी मुझे 499 रुपीज़ में मिली है। पैकेजिंग की बात करें तो आप देख सकते हैं पैकेजिंग बहुत ही ज़्यादा प्रिटी है। इसके अंदर आपको एक छोटा सा प्लेट मिल जाएगा, दैट वाज सो क्यूट, जिसमें आप अपनी केसर निकाल के रख सकते हैं। एंड केसर की डब्बी, ये हमारी 10 ग्राम्स की डब्बी थी, 10 ग्राम्स की डब्बी थी। एंड उसके साथ एक स्पूली मिल जाएगा, देख सकते हो आप। इसके अंदर ये केसर हमारा 10 ग्राम्स ऑफ केसर इसके अंदर है। एंड उसके बाद हमें एक पिंच स्पूली टाइप मिल जाएगा, जिससे हम अपनी केसर की स्ट्रैंग्स निकाल सकते हैं आसानी से। सो अगर आप ओरिजिनल केसर मंगवाना चाहते हो या आपको ज़रूरत है तो आप इस ब्रांड से ज़रूर मंगवा सकते हो। कि आप देखिए, इसकी जो स्ट्रैंड्स थी बहुत ही ज़्यादा बड़ी थी। एंड इसकी खुशबू, लाइक अगर आपको आपने कभी ओरिजिनल केसर स्मेल किया होगा, इसकी स्मेल वाज सो अमेजिंग, सो नाइस एंड इट वाज रियल। लाइक अगर आप एक या दो स्ट्रैंग भी अपने मिल्क में डालते हो तो उससे पूरा फ्लेवर केसर का आ जाता है। इसमें ज़्यादा यूसेज की ज़रूरत नहीं होती है और ये मतलब बहुत ही टाइम तक सेफ़ रहता है। बिकॉज अगर इतना केसर आपका आराम से 3 to 4 मंथ्स जाएगा। बिकॉज आपको अपने दूध या किसी भी चीज़ में 1 से 2 स्ट्रैंग ही डालने की ज़रूरत होती है, बिकॉज ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो और अगर आपको कुछ भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ हिट द लाइक बटन एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। ये अपनी ऑथेंटिसिटी के साथ आता है। इसके साथ आपको एक कार्ड भी मिल जाता है जिसमें ये शो करता है कि ये ऑथेंटिकली ओरिजिनल केसर है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, टेक केयर, बाय बाय, सी यू नेक्स्ट टाइम।